बेचने वाले से पूछा भी इसका मूल्य बता, कितने में बेचता? उसने कहा 5 रुपए लूंगा पिंजरे समेत। ले भाई 5 रुपए ले और बेच। अब उस तोते को लेकर वो महात्मा घर ले आया अपने कुटिया में, और उससे कहा कि तोता तू कैसे फंसा बच्चा? तोते ने बताया जी शिकारी आया था, उसने जंगल में दाने डाल दिए, जाल बिछा रखा था, मैंने दिखा नहीं, मैं लालच में आ गया, वो दाने खाने के लिए आ गया और मैं फंस गया। संत ने कहा कि भाई यदि मैं तुझे छोड़ दूं तो फिर तो ये गलती नहीं करेगा? अगना जी कत्ते नहीं करूं, तो सुन ले, तय भी सुन ले, और आप वहां जाकर सारे तेरे साथियों ने भी बता दिए।